दोस्तों यूट्यूब पर एक फायरप्लेस 10 आवर्स नाम का एक चैनल है, जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ एक वीडियो है। उसमें सिर्फ़ 10 घंटा तक चलते हुए आग का वीडियो दिखाया गया है। उस पर टोटल 156 मिलियन व्यू गया है और इसका रेवेन्यू आपको पता है? $1.24 मिलियन। दोस्तों ये है यूट्यूब का पावर।